हेलो गाइस, ये जगह देख कर के आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि यहाँ कितने सारे बंदर हैं। तो आप अंदाज़ा लगाते हुए बंदरों ने क्या किया, ये पन्नी ही पूरा लेके भाग गया और ये ले जा कर के देखो अकेले किसी को आने नहीं दे रहा है, ये अकेला ही खाएगा। तो भाई ये इतने यहाँ बंदर हैं कि आप देख कर के अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितने हैं। आगे झाड़ी है, इसमें तो इतने सारे बंदर हैं कि पूछो ही मत। अब ये आप जगह बता सकते हो कौन सी है? अगर है आपको कहीं देखे हो या चाहे लग रहा है कि नहीं मैंने यहाँ देखा है तो प्लीज़ कमेंट करके आप बता सकते हो। लेकिन भाई साहब ये एक ऐसी जगह है जहाँ इतने सारे बंदरों की मतलब कहने लायक नहीं है। बहुत एकदम बस यहाँ की जो बस स्टैंड है उसके छत पूरे गायब कर दिए हैं ये लोग ने, मतलब पूरा उखाड़ दिए हैं। और इस पेड़ को तो पूछो ही मत आप, मतलब पूरा लदे पड़े हैं इस पर। और अभी थोड़ी देर पहले बहुत सारे थे जो कि मैं मतलब उधर भाग गए हैं कुछ। और तो हनुमान जी के भक्तों, इस वीडियो को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। ऐसे ही मज़ेदार वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।